दोस्तों ये हमने ऊपर छतरी लगाई है क्योंकि नीचे एक डॉग था जिसने बहुत सारी चिड़िया खा ली थी। तो हमने चुग्गा पानी ऊपर ही धर दिया इन चिड़ियों को और ऊपर पानी भी है। और ये देखो ये गत्ता देख रहे हो आप फॉर्म का, इसमें हमने थोड़ा बाजरा और इनका दाने रखे हैं छोटे छोटे। क्योंकि चिड़िया देखो पहले इस तार पर बहुत सारी चिड़िया हुआ करती थी, तो जब से ये डॉग आया 2-3 इन्होंने नीचे बैठती थी तो सारी चिड़िया खा लिया इन्होंने। तो इनको बचाने के लिए हमने ये छोटा सा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया है।